अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये देख लो ड्राइवर का कमाल। एक ड्राइवर ने ये कारनामा साथ अंजाम दिया तो दूसरे ने फिर आस्ता आस्ता इसको बाहर निकाला है। जब भी यार आप कहीं इलाके में किसी और इलाके में जाओ तो आप यार पहले चेक कर लिए ये कौन सा इलाका है, स्लैश वाला या दूसरा है। थोड़ी सी गलती कितना नुकसान दे सकती है। ये देखो सारी मशीन मिट्टी के अंदर चली गई थी, अभी ड्राइवर ने कुछ बाहर निकाल लिया है। सारे लोग परेशान हैं यार, क्या बनेगा क्या बनेगा। तो ड्राइवर ने बहुत महारत से इसको ना आराम से बाहर निकाला है और आपको दिखाते हैं किस तरह उसने निकाला है और कितनी मेहनत की है। ये भी देखो उसने कोशिश कर कर के क्या क्या सिस्टम बनाया, क्या सीन बनाया।